आदमी जब आता है तो उसको खुद लगता है कि मैं 20,000 का आदमी नहीं हूं, और उसको 50,000 आने लगा गलती से, और आप कह रहे हो और काम करो। कहां से करेगा? आप कह रहे हो जान लगा दो। कहां से जान लगाएगा? उसको विश्वास था कि मैं 20,000 का आदमी नहीं हूं, और गलती से आपकी कंपनी में 50,000 रुपए आने लगे, और आप कह रहे हो कि सर लीडर कमा रहा है तो काम नहीं कर रहा। तो लीडर कमा रहा है तो काम इसलिए नहीं कर रहा क्योंकि उस लीडर को लगता है कि मुझे जितना आ रहा है ये मेरी औकात से बढ़ के आ रहा है। साहब, रात भर वो आदमी नहीं सोता, उसका चैन सुकून खराब हो जाता है। जिस इंसान को ये लगता है कि आज मैं जहां हूं इससे बड़ा आदमी आगे जाने के लायक, राइट, यहां रहने के लायक नहीं हूं, यहां रहने के लायक नहीं हूं, मैं बड़ा आदमी हूं, मुझे इससे बड़ा होना चाहिए था।